अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि जानते हैं मैं आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2018 मॉडल 125। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू हैं, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया वो मुझे सब्सक्राइब करते हैं और बेल के बटन पे हल्का सा पुश करते हैं, जो कि तमाम माल आने वाली वीडियो मेरी आप सब भाइयों तक आ सके। और जिस भाई को जो मेरी वीडियो अच्छी लगे वो उस पर कमेंट्स कर सकता है और मैसेज में नंबर भी ले सकता है और बाइक भी कर सकता है। अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2018 मॉडल 125 जो टोटल ही जेन्युइन है। अभी मैं आपको टोटली रिव्यू करवाऊँगा। अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि बता रहा था मैं अभी आपको रिव्यू करवाऊँगा 2018 मॉडल। ये देखें जी, ये 2018 मॉडल 125 है। टोटल ही जेन्युइन 125 है, ब्लैक कलर में है। चिमटस, चैन कवर, टैंकी डब्बे टोटल ही जेन्युइन है। ये कोई कह लें कि इसे रंग वगैरह नहीं हुआ, टोटली ही न्यू है। ये बाइक 2018 मॉडल 125 है। देखें जी, अभी मैं आपको इंजन रिव्यू करवाता हूँ। ये देखें जी, टोटल जेन्युइन इंजन है और नीट एंड क्लीन है। ये देखें, जिस भाई को ये मॉडल चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकता है, कमेंट्स में मैसेज कर सकता है और शॉप का पूछ कर बाइक विज़िट कर सकता है। सेफ्टी लॉक भी लगा हुआ है। ये देखें, अभी फ्रंट से जेन्युइन इशारे हैं इसके, ये देखें। और ये जेन्युइन 11,000 किलोमीटर चला हुआ है। ये देखें, इस साइड से देखें, सेंसर्स की पतली के ऊपर देखें कितने प्यारे स्क्रीनिंग हुई है और चिमटे का कलर भी बिल्कुल जेन्युइन है। इंजन भी टोटली ही न्यू है मेरे कॉर्पोरेट और टैंकी डब्बे भी टोटल ही लश है। टोटली ये बाइक न्यू है। जिस बाइक को ये 125 चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकता है, कमेंट्स में मैसेज कर सकता है और शॉप का पूछ कर बाइक ले सकते हैं।